मॉर्निंग फ्रेंड्स। मैं अभी हूँ मेरा दूसरे साइड पे, जहाँ पे आज कॉलम का जो कास्टिंग चल रहा है आप लोग देख पा रहे हैं। तो ये जो कॉलम है ये 11 फीट का कॉलम है। यहाँ पे देख पा रहे हैं पहले ही खुला दिया जा रहा है। पहले ही मिक्सचर नहीं दिया गया है। देने के बाद अभी मिक्सचर डालेंगे इसके अंदर, कॉलम के अंदर। जो वाइब्रेटर ऑपरेटर है वो भी अपना काम बहुत खूब से कर रहे हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। तब तक के लिए बाय। इन लोगों को थोड़ा सा काम प्लानिंग करने दीजिए, उसके बाद हम और भी वीडियो अपलोड करेंगे। तो फ्रेंड्स, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक कीजिए। और एक चीज़ हम दिखाएंगे, देख पा रहे हैं जो मिक्सचर है, आप डालेंगे मिक्सचर को कॉलम के अंदर।